जंगल का राजा शेर खा पीकर आराम से एक पेड़ की छांव में सो रहा था। तभी कहीं से एक नटखट चूहा वहां आ पहुंचा और खेलने लगा। खेलते खेलते वह शेर के ऊपर चढ़ गया। कभी वह शेर की पीठ पर दौड़ता तो कभी सिर पर चढ़ता, कभी उसके कान पर झूलता तो कभी पूंछ से खेलता। उसे बड़ा मजा आ रहा है और उसकी उछल कूद बढ़ती जा रही थी। नटखट चूहे की धमा चौकड़ी से शेर की नींद टूट गई। आँख खोलकर उसने देखा कि एक छोटा सा चूहा उसके ऊपर खेल रहा है। उसे बहुत गुस्सा आया और उसने चूहे को अपने पंजे से दबोचा। शेर के पंजे में आते ही चूहा डर गया और थरथर कांपने लगा। शेर बोला, बदमाश चूहे, तेरी इतनी हिम्मत कि तू जंगल के राजा शेर की नींद में खलल डाले। अब तेरी खैर नहीं, मरने के लिए तैयार हो जा। अब मैं तुझे मारकर खा जाऊंगा। मौत सामने देख चूहा गिड़गिड़ाने लगा, वनराज मुझे क्षमा कर दें, मुझसे बहुत बड़ी भूल हो गई है। मुझ जैसे छोटे से प्राणी को खाकर आपको क्या मिलेगा? आपका पेट तो भर नहीं पाएगा। कृपया कर मुझे छोड़ दीजिए। अवसर आने पर मैं आपकी अवश्य काम आऊँगा। चूहे की बात सुनकर शेर हंसने लगा और बोला, मैं जंगल का राजा हूँ, मुझसे बलशाली इस पूरे जंगल में कोई नहीं। तू छोटा सा चूहा मेरे काम क्या आएगा? लेकिन फिर भी मैं दया करके तुझे प्राण दान देता हूँ। मेरी नज़रों से दूर हो जा और आइंदा कभी मेरी नींद में खलल मत डालना। चूहा धन्यवाद कहकर वहाँ से चला गया। कुछ दिन बीते। एक दिन शेर जंगल में शिकार के लिए घूम रहा था कि वहाँ शिकारी द्वारा बिछाए जाल में फंस गया। उसने बहुत प्रयत्न किया किंतु जाल से बाहर नहीं आ पाया। वह मदद के लिए दहाड़ने लगा। शेर की दहाड़ वहाँ से गुजर रहे एक चूहे के कान में पड़ी। वह वही चूहा था जिसे शेर ने दया कर प्राणदान दिया था। चूहा दहाड़ की दिशा में गया तो शेर को जाल में फंसा हुआ पाया। उसने फौरन अपने नुकीले दांतों से जाल काट दिया। शेर आज़ाद हो गया। शेर ने चूहे को धन्यवाद दिया तो चूहा बोला, वनराज आप शायद मुझे भूल गए हैं। मैं वही चूहा हूँ जिसे आपने प्राणदान दिया था। मैंने आपको कहा था कि किसी दिन मैं अवश्य आपके काम आऊँगा। देखिए आज मैं आपके काम आ ही गया।